मैं जिस बात की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो ये है कि बहुत कुछ छूट रहा है हमसे हमें पूरे इस्लाम का नमूना बनना है इस्लाम ये सिखाता है कि वक्त मत ज़ाय करो क्या हम वाकई इस पर अमल कर रहे हैं हम में से अक्सर लोग और मैं तो ये कहने को तैयार हूं कि सब लोग रोजाना अच्छा खासा वक्त जया करते हैं अगर उस वक्त का हम सही इस्तेमाल करें तो अपना ईमान भी बढ़ा सकते हैं अपना इल्म भी बढ़ा सकते हैं अल्लाह से अपना ताल्लुक भी बढ़ा सकते हैं और अपने फैमिली में प्यार मोहब्बत भी बढ़ा सकते हैं अपने ख़ानदान और रिश्तेदारों से अपने ताल्लुक अच्छे कर सकते हैं और अपने मुल्क के समाज से अपने पड़ोसियों से वो चाहे मुसलमान हो, चाहे न हो, इंसान हैं हमारे इंसानी भाई हैं हमारे वतनी भाई हैं उनसे अपने ताल्लुक बेहतर बना सकते हैं और पूरे समाज को बेहतर बनाने में हमारा हिस्सा लग सकता है सिर्फ इस तरह कि अगर हम अपना वक्त जाय करना छोड़ दें रोजाना हर शख्स अपने दो तीन घंटे ऐसे जरूर बर्बाद करता है जिसका वो उससे बेहतर इस्तेमाल कर सकता है मैं रवायती किस्म का बयान नहीं करूंगा चंद बातें गिनाऊंगा जिनको बिल्कुल प्रैक्टिकल जिंदगी से जिनके ताल्लुक आजकल के नए दौर में घंटों जाए करते हैं हम में से अक्सर लोग मोबाइल और व्हाट्सएप में इतना दिल तारीख होता है और इतना हम तरक्की से अपने को महरूम करते हैं इसकी वजह से समझदार लोग अपने वक्त को ज़ाय नहीं करते मुफीद चीज़ों में लगाते हैं यहाँ तक कि अगर किसी के घर में थोड़ी परेशानी चल रही है कारोबार की रोज़ी रोकी में कुछ तंगी चल रही है और हालात तो ज़िंदगी में आते ही हैं और बहुत से लोग जो दीन के काम में लगे होते हैं मस्जिद मकतब मदरसे की खिदमत कर रहे होते हैं उनके घरों में तंगी होती है अब ये लोग भी और इनकी बीवियाँ भी अगर ज़रा समझदार हो जाए तो अपने वक्त को इस्तेमाल करके घर में बैठकर ऐसे काम कर सकते हैं और कर सकती हैं जिनसे घर की रोजी रोटी में जो तंगी है वो दूर हो और मदद मिले मुफीद कामों में मशगूल रहना ये ख़ुद बहुत समझदारी की बात है हर वक्त नफलें पढ़ते रहना और ज़िक्र करते रहना ये मैं नहीं कह रहा हूँ एक बार रहमत दोआलम सल्ला वसल्लम की नज़र पड़ी हज़रत आयशा रजील् तारा की बहन थी हजरत असम वो कुछ सलाइयाँ लिए हुए कुछ बुन रही थी पहले हमारे घरों में औरतें स्वेटर बुना करती थी टोपियां बुना करती थी और पता नहीं क्या क्या काढ़ा करती थी कशीदाकारी करती थी फूल बनाती थी चादरों में और तकियों में इन सब चीजों का रिवाज खत्म हो गया मैं खास तौर पर इन चीजों की तरफ भी तवज्जो दिलाना चाहता हूं जब हमारी औरतें और हमारे घरों की बच्चियां तकीय गिलाफ पर फूल काटती थी चादरों पर फूल बनाती थी स्वेटर बुनती थी तो ये हजारों गुनाहों से महफूज रहती थी और खिदमत का जज्बा इनके अंदर पैदा होता था कभी अब्बा के लिए स्वेटर बना रही हैं, कभी चचा के लिए बना रही हैं कभी खालू के लिए कभी मामू के लिए कभी फुफा के लिए कभी अम्मी के लिए एक मिजाज बनता था लड़की का एक मिजाज बनता था बेटी का एक मिजाज बनता था बीवी और बहू का कि हमें तो इन, अपने घर के खानदान के सब लोगों के काम आना है तो हजूर अक्रम वसल्लम की नजर पड़ी हजरत असमा पर वो कुछ बुल नहीं थी तो जानते हो कि हजूर ने क्या फरमाया वो न तालीम कर रही थी न जिक्र कर रही थी न मुराकबा कर रही थी न नफलें पढ़ रही थी वो स्वेटर बुन रही थी या कुछ बुन रही थी तो हजूर ने पूछा क्या कर रही हो आसमा तो आसमा ने जवाब दिया कि मैं फुला के लिए ये बुन रही हूँ अपने वालिद माजिद अबूबकर के लिए कहा वालदा के लिए कहा या किस के लिए कहा तो जानते हैं हजूर ने क्या फरमाया हुजूर ने फरमाया जितना खुश अल्लाह किसी मुजाहिद के हाथ में तलवार देखकर होता है उतना ही खुश तुम बच्चियों और औरतों के हाथों में ये बुनने वाली सुई और सलाइयाँ देख कर होता है अब ये तरबियत है हमारे घरों से निकल गया ये रिवाज सब कुछ बाजार से ख़रीदना है घर में काम ही नहीं करना इसके इतने मनूस नतीजे निकल रहे हैं कि जो लड़की बारह तेरह चौदह पंद्रह साल की उम्र में वो कुछ घर में काम करने की आदत नहीं होगी जिसकी वो कल को जाकर ससुराल में वो मुसीबत बनेगी मुझे कहेगी कि, कि मैं अकेली रहूँगी मैं नहीं रहूंगी आपके बाप और माँ के साथ मैं सास ससुर की खिदमत नहीं करूंगी मुझे अकेला रखिए इसलिए कि अकेले रहने में काम कम करना पड़ेगा कोई बड़ा निगरा भी नहीं होगा रोक टोक करने वाला और यहाँ से झगड़े शुरू होंगे शोहर कहेगा कि भाई मैं बूढ़े माँ बाप को छोड़कर नहीं जा सकता लड़की कहेगी कि नहीं जा सकते तो मुझे छोड़ दीजिए मैं जा रही हूँ मैं के और तमाशा शुरू हो जाएगी कहाँ से शुरू हुआ तमाशा तमाशा वहां से शुरू हुआ कि आप ने नासमझी का सबूत दिया माँ ने नासमझी का सबूत दिया और अपनी बच्ची को शुरू से खिदमत के काम में मशहूर रहने का मोहब्बत के साथ आदि नहीं बनाया रोजी रोटी में तंगी है आप शिकायत करते फिरते हैं रोते फिर रहे हैं हर दौर में तंगी हुआ करती थी बीवियां कहती थी कि आप परेशान न हों मैं घर में बैठकर कपड़े सीऊंगी मैं इंशाल्लाह पर्दे के पाबंदी के साथ घर में बैठकर कपड़ों की सिलाई करूंगी ताकि कुछ कमाई हो और आपका कुछ बोझ बटे ये वफ़ादार और समझदार बीवी की पहचान है कि अगर किसी वजह से शोहर की रोजी में कुछ कमी है घर का खर्चा पूरा नहीं हो रहा तो बीवी नाराज़ ना हो मायूस ना हो चौबीस घंटों की तरफ ना दौड़े बीवी अपने शोहर से ये कहे कि आप परेशान न होइए, मैं घर का काम भी करूँगी और इन कुछ कपड़े सीकर या ऐसा ही कोई काम घर पे बैठ के करके मैं आपका साथ दूँगी मैं पापड़ बनाऊंगी, मैं ये बनाऊंगी और वह बनाऊंगी, मैं घर में अचार बनाऊंगी, उसको मार्केट में फैला दीजिए चंद दुकानों पर रख दीजिएगा इनशाला कुछ आमदनी होगी और काम आगे बढ़ेगा परेशान न होइए। है ये सब वो लोग कर सकते हैं कि जिनको वक्त के इस्तेमाल का सलीका हो